राधे राधे दोस्तों, चंद्रावती राय ब्लॉग में आप लोग का स्वागत है। उम्मीद है आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपने कामों में व्यस्त होंगे और सब ठीक है। दोस्तों मैं तो जब से इलाहाबाद से आई हूँ बहुत तबीयत ख़राब था, सर्दी जुकाम बुखार पकड़ लिया है ना, इसीलिए ब्लॉग पहले का जो बनाई हूँ वही डाल दे रही हूँ। खांसी छोड़ ही नहीं रहा, इतना खांसी आ रहा है, सर्दी जुकाम बुखार कुल पकड़ लिया है। जान लीजिए आज 5-6 दिन हो गया, एकदम आराम में नहीं मिल रहा है। इतना सिरप दवा पी रही हूँ, उसके बाद भी नहीं ठीक हो रहा है। मेरा आवाज़ आप लोग को पता चला होगा, चलेगा जो आप लोग देखेंगे, एकदम बदला बदला लग रहा है खांसते खांसते। और सब बढ़िया है। और बताइए, दोनों नाती लोग खेल रहे हैं। चुप रहो चुप रहो, बाबू परेशान कर, एकदम चुप हो जाओ। और राधे राधे बोलो। अरे बाबू को तो लेके आओ। अब नहीं, बाबू रहने दो वहीं पर, बाबू नीचे खेल रहा है। छोटे वालों का भी तबीयत खराब हो गया था। और सब बढ़िया, और सब बढ़िया है। और एक कमेंट करके ज़रूर बताइए कौन कौन इलाहाबाद गया था प्रयागराज नहाने। मुझे पता नहीं चला मेरी कौन कौन सिस्टर गई थी, कौन कौन नहीं गई थी। मैं तो गई थी, 5-6 दिन पर आई हूँ नहा करके। मुझे पकड़ता नहीं, नहा एक तो खूब गंगा जी का पानी बहुत ठंडा था, और उसके बाद गंगा जी का पानी है हम लोग पी रहे थे। गर्म पानी घर पे पीते हैं, वहाँ पर बढ़ जाओ वहाँ पर ठंडा पानी पीना, और घर पे सब लोग गर्म पानी पीते हैं, इसलिए पकड़ लिया है सर्दी जुकाम। बोलो राधे राधे बोल दो। आओ इधर, ऐसे नहीं, इधर मुँह करके बोलो। राधे राधे। आप लोग कैसे हैं? जैसे कोई गलत आपकी बात करवा रहा है, कैसे बोल रहे हो तुम? मेरा बाबू बड़ा हो जाएगा, छोटा वाला तो आराम से बोलेगा। राम, आप लोग देखिए नीचे खेल रहा है, देख लीजिए। हाँ देखो, अब वहाँ चल दिए, देखिए नीचे आप लोग खेल रहा है। उसका भी तबीयत ख़राब हो गया था ना, अब तक वो चलने लगता, थोड़ा थोड़ा वो चल रहा था। जब उसका भी सर्दी जुकाम ऐसे हो गया कि सब लोग गोदी गोदी लिए रह गए। मेरे छोटे वाले का नाती का भी, उसका भी तबीयत ठीक नहीं है, खांसी। दादी नाती को दोनों लोग का एक ही साथ पकड़ लिया है। देखिए अभी मैं कंबल ओढ़ कर बैठी हूँ, एकदम सर्दी इतना ज़्यादा लग रहा है, क्या मैं बोलूँ, बहुत ठंडा लग रहा है। आप ब्लॉग डालूँगी तो अपना प्यार दुलार ज़रूर दीजिएगा। आप लोग देखिएगा, 4-5 मिनट का डालती हूँ, वो भी आप लोग नहीं देखते हैं। बहुत खांसी आ रही है, बहुत खांसी आ रही है। और बताइए आप लोग कैसे हैं? आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कौन कौन प्रयागराज गया था। मेरी के प्यारी प्यारी सिस्टर लोग, भाई लोग कौन कौन गए थे, आप लोग ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। बहुत दवा भी आया है, जान लीजिए बुखार सर्दी का सब दवा आया, 2-2 3-3 बार बदल करके भी आया, तभी भी आराम नहीं हो रहा। सिरप तो 5-6 सिरप मैंने पी चुका, जौन जौन जी बताया तौन सिरप मंगाई, उसके बाद भी आराम नहीं हो रहा है। काढ़ा भी बनवा के पीती हूँ, उसके बाद भी नहीं आराम हो रहा है। और सब बढ़िया है। राम, ए राम, राम, सखी हूँ, सखी बोल रही हैं, मेरी बगल वाली आई हैं। बोला नहीं जा रहा, क्या बात करूँ आप लोगों से। छोटा सा ब्लॉग है, आप लोग ज़रूर देखिएगा, प्यार दुलार दीजिएगा। 5 मेरे बगल में शादी था, देखिए सिंदूर लगा है, चूल पड़ी है, चूल में सब लोग यहाँ से नाक से सिंदूर लगाते, देखिए इतना ज़्यादा सिंदूर लगा, इतना मैं नहीं लगाती हूँ। और पूजा हुआ है, चूल पड़ा है, चावल वाल छुआया है। शादी है 20 तारीख के, लड़के का शादी है मेरे बगल में एकदम। वहीं गई थी पूजा में। बाबू
ए प्रिया, बाबू हाँ। अकेले है क्या? बाबू देखल करिए। लवंग खा रही हूँ, उसके बाद भी आराम नहीं हो रहा है। लवंग खाने के बाद भी नहीं आराम हो रहा है। और आद्यांश का चैनल है, वो भी आप लोग नहीं सपोर्ट कर रहे हैं। राम बाबू का चैनल है, वो भी नहीं सपोर्ट कर रहे हैं। 700 पे एकदम रुक गया है। न मेरा एक चैनल का सब्सक्राइब बढ़ ही नहीं रहा है, क्योंकि मैं इस समय वीडियो ब्लॉग पहले का जो बनाया के रखी हूँ इलाहाबाद का, वही डाल दे रही हूँ। जब से आई हूँ तब से तबीयत ख़राब है, क्या कोई वीडियो बनाएगा। इतना बुखार सर्दी पकड़ लिया था, आराम नहीं मिल रहा था। आज थोड़ा सा तबीयत ठीक था, तब मैं सोची आप लोग से बात कर लूँ, आप लोग से थोड़ा सा कमेंट करके बात कर लूँ। बगल में गई थी, वही चूल पड़ा है शादी का, उसी में गई थी। 2 शादी पड़ा है, एक लड़की का है, एक लड़का का। एक मेरे बगल में है, एक जहाँ मेरा पिज़्ज़ा वाला दुकान खुला है वहाँ पर है लड़की का, मकान मालिक की लड़की का शादी पड़ी है। और उसके बाद अप्रैल में शादी बहुत है मेरे कॉलोनी में। लड़की का लड़के का 2-3 शादी पड़ गई है। लवंग खा रही हूँ, उसके बाद भी आराम नहीं हो रहा है। लवंग खाने के बाद भी सब बोलते हैं लवंग से आराम हो जाती है खांसी, लेकिन लवंग से भी नहीं आराम हो रहा है। छोटा सा ब्लॉग है, आप लोग अपना प्यार दुलार जरूर दीजिएगा। और नया कोई देखता है मेरे ब्लॉग को तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, सपोर्ट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। आप लोग शेयर भी नहीं करते हैं, शेयर करते तो ज़रूर होता। वॉच टाइम तो एकदम बढ़ ही नहीं रहा है। लाइव चला ही नहीं रही हूँ, एकदम लाइव नहीं आ रही हूँ। 2 महीना हो गया, जान लीजिए 4-5 महीना से। कभी कभी 2-3 महीने के बाद एक दिन आ जाती हूँ, उसके बाद आती नहीं हूँ, लाइव चलाती नहीं हूँ। इसलिए चैनल का सपोर्टर भी नहीं हो रहा है। अब ब्लॉग डालती हूँ तो ब्लॉग आप लोग देखते नहीं हैं, इसीलिए। और सब बढ़िया है मेरे प्यारे प्यारे सिस्टर लोग, भाई लोग। आप लोग ज़रूर देखिएगा, पूरा ब्लॉग देखिएगा, तभी समझ में आता है किसका दुख है क्या सुख है। पूरा ब्लॉग आप लोग देखेंगे नहीं, कोई भी देखता है तो सरका देता है तुरंत, तो क्या चैनल को सपोर्ट मिलेगा। 5-7 मिनट का ब्लॉग रहता है, वो तो आप लोग पूरा देखिए, तभी तो चैनल को सपोर्ट होगा। मैं देखती हूँ